ये दो गाड़ी आमने सामने से आता है। रास्ता छोटा होने की वजह से वो लोग क्रॉस नहीं कर पाते। व्हाइट कार के ड्राइवर गाड़ी को साइड करके उतर जाता है। फिर नीले गाड़ी के ड्राइवर को कहते हैं कि आप अब साइड से ले जा सकते हैं। वो ड्राइवर कहता है मैं इतनी छोटी जगह से नहीं ले जा सकता। फिर व्हाइट कार के ड्राइवर उनसे सभी को खींच लेते हैं और खुद ड्राइव करने लगते हैं। दरअसल रास्ता बहुत जरा छोटा होता है, इसीलिए वो एक चक्के को डिवाइडर के ऊपर उठा देता है। फिर उन लोगों के साथ जो होता है उसको देखकर आपका होश ही उड़ जाएगा। लेकिन उससे पहले आप मुझे अपना फाइल समझकर इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना और कमेंट बॉक्स में अपना नाम लिख देना। वो लड़का धीरे धीरे पीछे के चक्के को भी ऊपर उठा देता है। फिर वो गाड़ी को धीरे धीरे आगे की तरफ ले जाता है और कुछ दूर जाके सही सलामत उतर देता है।